हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके सामने जो प्रोडक्ट आप देख रहे हैं ये एक सिरप है। ये सिरप किस काम में लिया जाता है इसके बारे में हम जानेंगे, जो कि कैजिडेक्स डी के नाम से है दोस्तों। और इस सिरप को हमें कैसे लेना चाहिए, कैसा यूज करना है, इसके बारे में भी हम जानेंगे। इससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल में नए हैं और अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। दोस्तों, ये कैजिडेक्स डी जो कि एक बेहतरीन सिरप है। जैसे किसी व्यक्ति या फिर किसी बड़े बुजुर्ग को भी खांसी में दिक्कत हो जाती है, या सीने में जकड़न हो जाती है, या पुरानी खांसी हो जाती है, तब भी बोल हो सकते हैं। या किसी को गीली वाली खांसी हो रही है, वो भी इस प्रोडक्ट का यूज कर सकता है। या किसी को सूखी खांसी हो रही हो, तब भी वो इस प्रोडक्ट का यूज कर सकता है। क्योंकि ये प्रोडक्ट जो कि खांसी के लिए उपयोग है, 100% खांसी को इसमें राहत मिलती है, जिससे कि हर एक बड़े ये व्यक्ति को इसका यूज कर सकते हैं। ये कैजिडेक्स डी आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। जो कि आप देख सकते हैं, ये वाइट कलर की शीशी है और इसमें हल्का ग्रीन दवाई इसमें बनाया गया है, जो कि 100 ml की है। बेहिचक आप इसका परचेज कर सकते हैं किसी भी मेडिकल स्टोर से। दोस्तों, इसको कोई भी ले सकता है अगर खांसी में दिक्कत है तो। इसको लेने के लिए जैसे कि खाना खाने के बाद 2 चम्मच ले लेना है सुबह, और शाम को खाना खाने के बाद 2 चम्मच ले लेना है। और दोस्तों, इस दवाई को लेने के बाद तुरंत थोड़ा सा गुनगुना पानी, जो कि इसके पश्चात ही आपको पी लेना है, जिससे कि आपकी शरीर में जो फेफड़ों में दिक्कत हो जाती है खांसने की, जो रह के खांसी आती है, उससे आपको राहत मिलेगी, जिससे कि आपको होने वाली अनचाही खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि अनचाही खांसी से होने वाली छुटकारा मिल जाए तो आप बेहिचक इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हैं, जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, इस प्रोडक्ट को यूज करते टाइम आपको किसी तरह का कोई, जैसे कि लाल मिर्च का उपयोग बिल्कुल नहीं करना है खाने में, और मिठाई का भी यूज नहीं करना है। और अगर आप ठंडा पीने के शौकीन हैं तो आप भूल जाइए कि आपको ठंडा पीना है। किसी तरह का ठंडा, ये आइसक्रीम आपको नहीं खाना है। आपको ये थोड़ा सा परहेज करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी खांसी जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए तो आप बेहिचक इसका परहेज कीजिए। फिर देखिए आपकी जो खांसी में है आसानी से आपको छुटकारा और राहत मिलेगा। दोस्तों, अगर वीडियो की जानकारी से आप संतुष्ट हैं प्लीज़ तो फिर एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।